आपने बोली कोई कितना गंदा हुआ है, इनके पानी का बेटा ख्याल रखा करो, ठीक है? नहीं मैंने इनका पानी साफ किया था। अच्छा चलो ये मैं धो के लाया, अभी इसको भी चेंज करें ना। चलिए आप इनको चेंज करें। हाँ जी मैंने इनको सुबह ना खाना सारा कुछ डाल दिया था इनको पूरा। और मैं अब पिजन को खोल दूँ। पिजन आ जाओ। और पिजन ने अपना केस तोड़ दिया है। पिजन ने दुनिया में